पूरे अगर देखा जाए ना, वैसे तो हार्ट की पूरे बात के बहुत सारे साउंड्स होते हैं, है ना, पूरे बात करें। पर आपके एनसीईआरटी लेवल पर अगर मुझे पढ़ाना है, क्योंकि मैं उतना ही दीदी बात कर पढ़ाऊंगा, जब हम मेडिकल में जाएंगे तो बहुत सारे साउंड्स पढ़ेंगे, पूरे बात करें। पर यहाँ पे पूरे बात के 2 साउंड है, साउंड्स टू गुड, समझ पा रहे हो? 2 साउंड पूरे बात में बहुत अच्छे से हमें सुनाई देते हैं। एक बेटा बात करें कौन सा है, लब, और दूसरा कौन सा होता है, डब। ये दीदी बात के एनसीईआरटी में दे रखा है। फर्स्ट थर्ड साउंड पूरे बात में जो होती है वो होती है लब साउंड। कौन होती है, एल यू बी या एल यू डबल बी। और दूसरा होता है बेटा बात करें क्या, डी यू बी या डी यू डबल बी, डब। बात समझ पा रहे बेटा बात कर, ना एल ओ वी लब होता है और ना डी ओ वी डब होता है, समझ पा रहे हो? देखो इसका नाम दीदी बात कर सुनकर कितना खुश हो गया। तो मैं कैसी बात करना चाह रहा हूँ बेटा, बात करें हार्ट साउंड की। और हार्ट साउंड को दीदी बात का पता है, आप जब सुनते हो, अच्छा इसका दीदी बात का पता है क्लिनिकल बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंस है। जब भी आप कभी डॉक्टर साहब के पास जाते हो वो 2 चीज जरूर करते हैं, बैठ जाओ, समझ पा रहे हो, फिर जरा दीदी बात करें कुछ ऐसा स्टेथोस्कोप जैसा, अब वो कुछ स्टेथोस्कोप बोलते ही है, कुछ में ऐसा कहना चाहिए, कुछ बुढ़े बात करें पता है, एक इंस्ट्रूमेंट निकालते हैं लंबा सा, 2 कान में फंसाते हैं, एक दीदी बात कर तुम्हारे चेस्ट पर रखते हैं, समझ पा रहे हो, और फिर बोलते जरा जोर से सांस लो, छोड़ो छोड़ो, बुरे बात कर, फिर पीछे बैठाते हैं, मुड़ जाओ, फिर पीछे से चेक करते हैं, समझ पा रहे हैं। अब उनको समझ नहीं आती ये सुना क्या इनने, फिर बोलते हैं चलो ठीक है, फिर सीधा दवाई लिख देते हैं, है कि नहीं? पूछना चाहिए था कि सुना क्या है आपने, है ना? बुरे बात कर हार्ट का साउंड, हार्ट ठीक है, पंपिंग कर रहा है नहीं कर रहा है, वो बुरे बात ये मेजर करते हैं कि कहीं आपकी हार्ट बीट बुरे बात का रेट बढ़ी तो नहीं है, कहीं हार्ट रेट बुरे बात का स्लो तो नहीं है, नॉर्मल हार्ट रेट है कि नहीं? अगर नॉर्मल हार्ट रेट तो बॉडी फिजियोलॉजी आपकी मस्त है, समझ में आ रही है? कभी अगर हार्ट रेट बढ़ी है, टैकीकार्डिया है कि ब्रेडिकार्डिया है, बुरे बात करें, ये सब सुनने की कोशिश करते हैं। दूसरी बात है बुरे हार्ट साउंड प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कहीं लब और दीदी बात कर डब के बीच में कोई बुरे बात करें सर मर की आवाज तो नहीं आ रही है, कहीं आपको बुरे बात का हार्ट बुरे बात करें कि बॉल जो लीकेज तो नहीं कर रहे हैं। अगर बुरे बात का पहली साउंड सटाक से आई लब और दूसरी आई डब, पहली साउंड दीदी बात करें आएगी ना, वो बुरे बात करें कैसी आती है बेटा बात करें, वो थोड़ी बुरे बात का हमारे पास कैसी होती है, डल साउंड होती है, कैसी होती है, थोड़ी धीमे साउंड होती है लब, और दूसरी होती है बुरे बात का डब, वो बुरे बात का थोड़ी सी कैसी होती है, बुरे बात करें साफ साउंड होती है, कैसी होती है, कैसी होती है, साफ एकदम, सीधी बात करें तीखी साउंड होती है, हाई पिच साउंड होती है, बुरे बात का समझ पा रहे हैं, और कम समय के लिए आता है, शॉर्टर साउंड होती है। पहली साउंड जो होती है ना लब, वो बुरे कैसे होती है, डल साउंड होती है, मतलब भारी मोटी साउंड, थोड़ी लंबे समय तक आएगी, प्रोलॉन्ग होती है, और बुरे बात कर पता है थोड़ी सी बुरे बात कर पता है कर्कश आवाज आएगी, मतलब ज्यादा एकदम, मतलब ज्यादा कर्कश नहीं, थोड़ी कम कर्कश आएगी, मतलब उसको हम बोलते हैं लो पिच साउंड। जैसे आपने देखा होगा कि एक लड़का बोल रहा है, गाना गा रहा है तो उतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जब एक लड़की गाती है बुरे बात करें तो वो पूरी एक हाई पिच की गाती है, कभी ये लता मंगेशकर साहब को मतलब सुनना, कभी वो लता मंगेशकर साहब थोड़ी मैडम है, समझ पा रहे हैं, और एक अपने मोहम्मद रफी साहब है, बुरे बात का सुनना, अगर तुम 2 लोगों की सुनोगे ना, तुम्हारा ज्यादा दीदी बात करे दिल ना, मतलब अच्छे से साउंड तुम्हें उनकी सुनाई देगी, किसकी, लता मंगेशकर साहब की। मोहम्मद रफी साहब बहुत अच्छे सिंगर है, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, पर मैं ये कह रहा हूँ कि जो इंटरेस्ट मतलब सुनने में थोड़ी मीठी लगती है, वो किसकी लगती है, नहीं समझ पा रहे हो? किसी को लगती है, अरिजीत सिंह की भी लगती है, समझ पा रहे हो दीदी बात करें, मैंने ये नहीं कहा किसी की नहीं लगती, सबकी एक नंबर साउंड है, पर लड़कियों की साउंड दीदी हाई पिच साउंड होती है, मच्छर की तरह भिन्न भिन्न करने की साउंड होती है, तीखी साउंड होती है, और जो बुढ़े बात करें मेल की साउंड होती है, बुढ़े बात थोड़ी डल होती है, शेर की तरह दहाड़ने की साउंड होती है, हैवी साउंड होती है, तो बुढ़े बात करिए कंडीशन। अच्छा इनको दीदी जब अपन ने सुना, तो बेटा बात इनको सुनने के लिए अपन ने एक बुढ़े बात का इंस्ट्रूमेंट यूज किया, समझ पा रहे, हियर बुढ़े बात क्या पता है, थ्रू या वायर, किसको तुमने बेटा बात करा तो सुनी होगी बुढ़े साउंड, सोचो बेटा बात करें, बुढ़े बात कर एन इंस्ट्रूमेंट, और सीधी बात करें इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है, जल्दी बोलो बेटा बात करें, बिल्कुल एक इंस्ट्रूमेंट के द्वारा बेटा आप ये साउंड सुनते हो, इस इंस्ट्रूमेंट को दीदी क्या बोलते हैं, आला, वैसे नॉर्मल बोलते हैं अपन, डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं, आला है ये, समझ पा रहे हैं? आला का मतलब दीदी बात करें इसको बोलते हैं अपन स्टेथोस्कोप, क्या बोलते हैं बेटा बात करें, स्टेथोस्कोप। तो ये इंस्ट्रूमेंट जो बुढ़े होता है इसको अपन क्या बोलते हैं, स्टेथो स्टेथोस्कोप। कौन है बेटा ये बताओ, बुढ़े बात करें, स्टेथोस्कोप, समझ पा रहे हैं? तो स्टेथोस्कोप से बुढ़े बात का अपन साउंड को सुनते हैं। मैंने आपसे एक बात कही है, साउंड सुनने का मतलब डॉक्टर साहब का है क्या, उन्होंने बस ये सुना है कि आपका हार्ट जो है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आपकी जो हार्ट साउंड है वो बुढ़े बात का 70 से 72 बीट पर मिनट के हिसाब से चल रही कि नहीं चल रही, कहीं आपको टैकीकार्डिया तो नहीं है, कहीं आपको ब्रेडिकार्डिया तो नहीं है, कहीं आपकी हार्ट रेट बुढ़े बात का मोर देन 100 बीट पर मिनट तो नहीं आ रही,
मतलब टैकीकार्डिया तो कहीं आपकी दीदी बात करें जो हार्ट रेट बहुत स्लो तो नहीं है, मतलब बेटा बात करें बिलो 60 तो नहीं है, 60 बीट पर मिनट, मतलब कहीं ब्रेडिकार्डिया तो नहीं, ब्रेडिकार्डिया तो भी आप नॉर्मल नहीं हो, टैकीकार्डिया तो भी बेटा नॉर्मल नहीं हो। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही बेटा बात करें? इसका मतलब मैं आप क्या सुनना चाह रहा था, हार्ट की फिजियोलॉजी। डॉक्टर साहब ने ये देख लिया, फिर डॉक्टर साहब बोलते हैं जरा टंग निकालो, अपन टंग दिखाते हैं आ करके। टंग उनको बस ये देखना होता है कि आपको छाले अल्सर तो नहीं, अगर प्रॉपर दीदी बात का टेस्ट बड दिख रही है, ज्यादा आपकी टंग रेड कलर की नहीं है, कहीं अल्सर मल्सर नहीं है, मतलब प्रॉपर सलाइवेशन हो रहा है, प्रॉपर लार बन रही होगी, और प्रॉपर दीदी अगर लार बन रही है तो प्रॉपर खाने का डाइजेशन हो रहा है, मतलब आपका पेट भी सही है। अगर पेट सही नहीं है तो आपकी दीदी बात का टंग उसके सिग्निफिकेंट दिखा देगी, कहीं छाले होंगे, पूरे बीच बीच में चकत्ते आ रहे होंगे, समझ पा रहे, ज्यादा रेड होगी या ज्यादा ही व्हाइटिश होगी, नहीं समझ पा रहे, तो बस वो दीदी बात को देखना चाहते हल्की सी पिंकिश कलर की टंग दिखनी चाहिए। फिर गुड़े बात क्या पता है, टंग देखने के बाद वो क्या करते, कभी आपके आई को गुड़े बात कैसा करके देखते हैं, ये दिखाओ इसके अंदर क्या पैसे छुपे रखे थे, इसके अंदर ऐसी कौन सी दीदी बात कर पता, कुछ टेम्परेचर कुछ लिखा है क्या, कुछ नहीं, बस वो रेड कलर का देखते, हल्का सा पिंकिश कलर का है, मतलब उनको ये देख लेते कि हीमोग्लोबिन तुम्हारे अंदर नॉर्मल है। अगर गुड़े बात करें व्हाइट कलर का दिख रहा है तो उनको पता चल जाएगा कि आपके अंदर प्रॉपर हीमोग्लोबिन नहीं है, तो फिर गुड़े बात को उनको ब्लड की जांच करानी पड़ेगी। एक अच्छे डॉक्टर का दीदी ये गुड़े बात कर पता है, अच्छे डॉक्टर की ये गुड़े बात कर कुछ खासियत होती है गुड़े बात कर उनकी, कि वो आपको कम पैसों की दवा लिखेंगे और कम बेटा बात कर क्या लिखेंगे गुड़े बात कर हमारे लिए डायग्नोसिस गुड़े बात कर लिखेंगे, क्योंकि वो यही डायग्नोस कर लेते हैं। यहाँ देखा उनने रेड गुड़े, क्योंकि यहाँ पर ब्लड प्रेशर बहुत ऊपर होती है, तो गुड़े बात करें आपके ये आईलेट को नीचे उन्होंने थोड़ा सा गुड़े बात कर क्या किया बेटा बात करें खोला और उन्हें ब्लड देखा, उनको अच्छा पिंकिश दिखा, तो समझ जाएंगे आपके अंदर ब्लड का दीदी कोई कमी नहीं है, आपका हीमोग्लोबिन नॉर्मल रेंज में है। नॉर्मल रेंज का मतलब क्या बेटा बात करें 15 टू गुड़े बात करें कितना बेटा बात करें 18 गुड़े बात क्या पता है क्या, ग्राम की मिलीग्राम पर 100 ml, बोलो ना क्या है नॉर्मल रेंज, मिलीग्राम पर 100 ml ब्लड। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये देखा उन्होंने, और दूसरा टंग पे क्या देखा बेटा बात करें डाइजेशन, क्या प्रॉपर खाना खा पा रहे कि नहीं खा पा रहे, ये तुम्हें समझ में आ रहा है? आप कभी डॉक्टर साहब ये देखेंगे तो क्या बुरे बात का अपन पूछेंगे कि अपन को पता चल गया ये क्या देखना चाह रहे हैं? अगर वो नहीं देखे तो बोलेंगे डॉक्टर साहब देखो एक बार देख लो, ये देखो समझ पा रहे हैं, ये देख लोगे उनको दिख जाता है। अगर वो बुरे बात कर आपका पैसा खर्च नहीं करवाना चाहते वो आपको फ्री में रिपोर्ट नहीं लिखेंगे। हाँ अगर ये व्हाइट दिखे तो वो एक बार भी टेस्ट कराना चाहेंगे तो सीबीसी कराएंगे, कंप्लीट मतलब कंप्लीट ब्लड काउंट जिसके अंदर पूरे हीमोग्लोबिन डब्ल्यूबीसी आरबीसी प्लेटलेट्स काउंट करते हैं। ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो बेटा बात करें अब आपको देखना है हार्ट साउंड, जो हम किसके द्वारा सुनते हैं, एक इंस्ट्रूमेंट के द्वारा। उस इंस्ट्रूमेंट को अपन क्या बोलते हैं, स्टेथोस्कोप। हार्ट साउंड करके सुन करके डॉक्टर साहब क्या पता करते हैं, फिजियोलॉजी ऑफ हार्ट। क्या पता करते हैं बेटा बात करें, फिजियोलॉजी ऑफ हार्ट बुरे बात करें, ठीक है। अब अगर बुरे बात कर देखना चाहे तो हार्ट साउंड बेटा बात करें कितने होते हैं, 2 होते हैं। 2 हार्ट साउंड बुरे बात करें कौन कौन से होते हैं, मतलब बेटा बात करें मेनली 2 प्रोमिनेंट बुरे बात करें हार्ट साउंड होती है। प्रोमिनेंट का मतलब क्या होती है बेटा बात जल्दी बोलो, स्पष्ट साउंड, समझ पा रहे? 2 गुड़े बात करें प्रोमिनेंट गुड़े बात करें क्या होती है, हार्ट साउंड होती है। जो गुड़े 2 हार्ट साउंड है उनमें गुड़े अगर हम देखें, पहला बेटा बात करें क्या होता है लब, और दूसरा क्या होता है बेटा बात करें डब। मैंने कहा पहला हार्ट साउंड कौन सा है, फर्स्ट जो गुड़े बात करें हार्ट साउंड है वो है लब या फिर LUBB लब। आपके इन सेट ने LUB लिखा है, क्या लिखा है बेटू बात करें LUB। आप चाहो तो गुड़े बात करें आगे चल के मेडिकल बुक में आपको LUBB भी मिल जाएगा। दूसरा लिखा बेटा बात करें क्या डब, क्या लिखा बेटू डब, या फिर DUBB भी लिख सकते हो आप। तो ये भी है एक ही, लब और डब। ये गुड़े बात कर हमारे पास फर्स्ट हार्ट साउंड को अपन क्या बोलते हैं गुड़िया, फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सी होती है, लब। और सेकंड गुड़े बात करें हार्ट साउंड कौन सी होती है बेटा बात करें, डब। ये गुड़े बात करें कम समय के लिए होती है कि ज्यादा समय के लिए, ज्यादा समय के लिए। इसमें जो गुड़े बात करें नॉर्मल आपका टाइम पीरियड लगता है ना बेटू, टाइम कितने समय तक आती है गुड़े, एक हेल्दी पर्सन की हार्ट साउंड जब आती है 0.15 सेकेंड गुड़े बात करें, मतलब। और ये गुड़े बात करें इनका समय टाइम पीरियड क्या होता है गुड़े बात करें 0.1, अगर 2 डिजिट तक लिखा है तो 0.10 लिख दो, 0.10 सेकंड तक लेते हैं। आपको दीदी ये पता चलेगा कि जब भी बेटा बात करें अपन हार्ट के टाइम और गुड़े बात कर इंटेंसिटी में कभी ग्राफ बनाओ तो कुछ इस तरीके से गुड़े बात कर आपको हार्ट साउंड देखने को मिलेगा। एक्स एक्सिस पर अपने बेटा क्या प्लॉट किया, टाइम प्लॉट किया, और वाई एक्सिस पर गुड़े बात करें क्या प्लॉट किया, इंटेंसिटी ऑफ साउंड। क्या किया, इंटेंसिटी ऑफ साउंड। अगर गुड़िया बात करें बताओ एक्स पर अपन क्या प्लॉट कर रहे हैं गुड़िया, टाइम। क्या प्लॉट किया, टाइम कितने समय तक रहेगी, और गुड़े बात करें इतने समय तक रहेगी तो कितनी गुड़े बात का साउंड क्रिएट करेगी, मतलब उसकी इंटेंसिटी तीव्रता दीदी बात करें क्या होगी, इंटेंसिटी। समझ पा रहे? अगर अपन देखना चाहें बेटा बात करें तो लगभग गुड़े बात करें कब तक रहेगी बेटा बात करें, जल्दी बोलो, 0.1
जल्दी बोलो बेटा बात करें, 0.15 सेकंड तक, मतलब बुढ़े बात कर लंबे समय तक रहेगी। अच्छा बुढ़े में चाहो तो छोड़ भी सकते हो, क्योंकि पहले बुढ़े बात कर पता, जिससे अपन एक डब की बात करना चाह रहा है, लब की बात करना चाह रहे हैं, तो पहले डब होगी फिर लब होगी, फिर क्या होगी, डब होगी फिर लब होगी। तो अपन लब की बात करना चाह रहे हैं तो पहले इसके पहले डब आई होगी, तो बुढ़े बात कर बीच में कई बार ग्राफ छोड़ देता है, थोड़ी जगह छोड़ देगा, मतलब लब आई होगी फिर डब आई होगी। लेकिन फर्स्ट साउंड की बात कर रहे हैं तो यहाँ ओरिजिन 0 से भी स्टार्ट कर सकते थे आप, या फिर कुछ छोड़ करके आगे भी बना सकते हो आप। ये गुड़े बात कर रहेगा, समझ पा रहे, ये इसका टाइम पीरियड है इतना, 0 से स्टार्ट किया और कब तक बेटा बात करें, 0.15 सेकंड तक गुड़े बात करिए चलेगी। लेकिन आप इसकी बात करो तो गुड़े इसके कंपेयर में इसमें थोड़ा टाइम पीरियड कम लगेगा, समझ पाए, थोड़ा सा गुड़े बात करें कैसी होगी, शार्प होगी। इसके कंपेयर में देखो इसकी थोड़ी चौड़ाई कम रखी है, रखी नहीं रखी बेटू बात कर, ये 0 से लेकर के गुड़े बात करें कितना, 0.10 सेकंड तक गुड़े बात करें क्या रहेगी, है ना। ये गुड़े बात का इसमें ग्राफ आ गया। इसका मतलब गुड़े बात करें अगर ज्यादा समय तक रहेगी तो ये जो साउंड होगी वो कैसे होगी बेटा बात करें हमारे पास, जल्दी बोलो गुड़े बात करें, डल होगी। क्या होगी, डल। जो लंबी समय तक गुड़े बात करें बोल सकता है उसकी साउंड थोड़ी सी डल रहती है। साथ में गुड़े बात करें कैसे होगी बेटा बात करें, जल्दी बोलो गुड़े, प्रोलॉन्ग होगी। लंबे समय तक है तो अपने क्या बोला, ज्यादा समय तक चलेगी, प्रोलॉन्ग होगी। दूसरा कहा बेटा बात करें कैसे होगी बात करें हमारे पास, लो पिच साउंड होगी, हाई पिच, लो पिच, लो पिच की हाई पिच, लो पिच, समझ पा, लो पिच साउंड होगी। मच्छर देखा दीदी कम समय तक भिनभिनाता है लेकिन तीखी आवाज करता है। शेर को देखा होगा लंबे समय तक साउंड क्रिएट करता है, डल साउंड क्रिएट करता है, किस्सा नहीं करता है। तो बुरे बात कर वही कंडीशन है, मतलब इसमें टाइम पीरियड को देख करके मुझे ये लगा कि अगर ये डल है तो ये गोलू बात का कैसा, शार्प है। कैसा बेटा बात करें, शार्प, तीखी आवाज है। अगर ये गुड़े प्रोलॉन्ग है, ये ज्यादा समय तक चलती है, कम समय तक चलती है, तो अपन क्या बोलते हैं, शॉर्टर होती है, शॉर्ट साउंड है। गुड़े बात करें। दूसरा आपने कहा लो पिच है, ये हाई पिच है। देखो दीदी कुछ ऊंचाई बढ़ाई है, अरे इंटेंसिटी बढ़ाई कि नहीं बढ़ाई, इसकी इंटेंसिटी ज्यादा है, इसकी इंटेंसिटी क्या रखी, कम रखी। तो गुड़े बात करें क्या है, हाई पिच साउंड है, हाई पिच साउंड। गुड़े बात करें दूसरी कंडीशन की अगर बात करें बेटा कि सबसे इंपोर्टेंट बात यह है, गुड़े बात करें कि पहली हार्ट साउंड कौन सी है, लब, और दूसरी क्या है, डब। लंबे समय तक कौन चलती है, लब, और कम समय तक ज्यादा तीखी कौन होती है, डब, और कम तीखी कौन होती है, दीदी बात कर, समझ पा रहे गुड़े बात करें, ज्यादा दीदी बात करें फास्ट कौन होती है, डब, और कम दीदी बात करें थोड़ा सा डल कैसे कौन सी होती है, लब। ये याद रखना गुड़े बात करें, डल डब नहीं होती है, डल कौन सी होती है, लब होती है। गुड़े बात करें ठीक है, पर इंपोर्टेंट ये वर्ड है गुड़े बात करें कि जो फर्स्ट हार्ट साउंड आया, ये फर्स्ट हार्ट साउंड बेटा बात करें पैदा कैसे होता है। तो जो अपने पढ़ा था बेटा बात करें हार्ट के बारे में, ये हार्ट हमारा था कि नहीं था, कौन था बेटा बात करें, हार्ट था। अगर अपने देखा था गुड़े बात करें, ये हार्ट था, हार्ट के अंदर अपने देखा था गुड़े बात करें हमारे पास राइट, गुड़े बात करें ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में 3 बॉल थे जिनको मैंने बोला ट्राइकस्पिड बॉल, क्या था बेटा, और लेफ्ट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में गुड़े बात क्या पता है कितने बॉल थे बेटा बात करें, 2 बॉल थे जिनको मैंने बोला था मिट्रल बॉल या बाइकस्पिड बॉल। फिर अपन ने कहा था बेटा बात करें कि जो राइट हमारे पास दीदी बात कर लेफ्ट जो वेंट्रिकल है, इससे गुड़े बात की ब्लड वेसल्स निकली थी जिसका नाम था बेटा बात करें क्या, इयोटा, या गुड़े बात का इसका नाम क्या था बेटा बात करें, जल्दी बोलो, सिस्टमिक आर्टरी। तो इयोटा, यहाँ पे गुड़े बात कर बता इसके ओरिजिन पे 3 आधे चंद्रमा के जैसे गुड़े बात कर बॉल, इनको मैंने बोला सेमिलुनर बॉल या इयोटिक बॉल। और यहां से बेटा बात का आपने क्या किया था गुड़िया, राइट जो हमारे पास क्या होता है, जल्दी बोलो, बिल्कुल जो राइट बेटा बात करें वेंट्रिकल है, इससे गुड़े बात करें एक बताया ब्लड वेसल्स निकली थी, याद होगा आपको, इसको मैंने बोला था पल्मोनरी आर्टरी, क्या बोला था बेटा। और इसके गुड़े ओरिजिन पर भी 3 गुड़े बात कर आधे चंद्रमा के जैसे बॉल थे, जिसको मैंने बोला था बेटा बात कर सेमी लूनर बॉल। वैसे तो दोनों ये भी आधे चंद्रमा क्या करके 3, ये भी आधे चंद्रमा क्या करके 3, सेमी लूनर बॉल है गुड़े बात कर, राइट ऑरिकल लेफ्ट ऑरिकल। ये गुड़े बात कर जो हमारे पास साउंड क्रिएट हुआ था, पहला साउंड लब साउंड, लब साउंड गुड़े बात कर पैदा किसकी वजह से होता है, मेन कॉज ये कि लब साउंड की बात की जो मुझे सुनाई देता है लब, समझ पा रहे, वो साउंड किसकी वजह से मेरे हार्ट में आया। मैं आपसे एक चीज कहूंगा गुड़े बात करें, जो गेट है जो वॉल्व है, जब वो बेटा ओपन होते तो कोई साउंड नहीं आती, लेकिन जब वो क्लोज होती ना तो साउंड आती है। हार्ट साउंड हमेशा गुड़े बात कर हार्ट के वॉल्व के गुड़े बात कर बंद होने से या क्लोजर होने से आती है। जो गुड़े बात कर फर्स्ट हार्ट साउंड है जिसको हम बोलते हैं लब, वो बेटा बात करें ट्राइकस्पिड और वाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड और मिट्रल दोनों गुड़े बात कर बॉल के बंद होने से आता है। और आपको पता है गुड़े बात कर ये दोनों बॉल
बंद क्यों होंगे गुड़े बात करें? जब मेरे वेंट्रिकल क्या करेंगे? कॉन्ट्रैक्शन। अगर कॉन्ट्रैक्शन दीदी बात करें हमने किया वेंट्रिकल का, और आपको पता है अगर ये गेट बंद नहीं हुए तो बेटा बात करें ब्लड ना तो गुड़े योटा में जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल से, ना दीदी बात करें पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा राइट वेंट्रिकल से। वो ब्लड कहां चला जाएगा बेटा बात करें? ऑरिकल में। और हमें गुड़े बात करें वेंट्रिकल का ब्लड ऑरिकल में नहीं भेजना है, हमें ब्लड दीदी बात करें या तो योटा के द्वारा बॉडी पार्ट में, या बेटा बात करें पता है पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा लंग्स में भेजना है। ये बात समझ में आ रही है कि यार? इसलिए गुड़े बात करें जब मैं इनको कांटेक्ट करूंगा तो मुझे गेट बंद करने पड़ेंगे नहीं करने पड़ेंगे? ये गेट मैं बंद करता हूं और ये गेट खोलता हूं। ये याद रखना बेटू, जब भी वेंट्रिकल गुड़े बात करें क्या करता है? कॉन्ट्रैक्शन करता है। वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन कहलाता है वेंट्रिकल का सिस्टोल। क्या कहलाता है? वेंट्रिकल का सिस्टोल। जब भी मैं वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन करता हूं तो मैं दोनों वेंट्रिकल की बात कर रहा हूं। जब भी मैं वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन करता हूं मतलब जब भी मैं वेंट्रिकल का सिस्टोल करता हूं, सिस्टोल को ही बोलते हैं अपन डीपोलराइजेशन। क्या बोलते हैं? डीपोलराइजेशन। याद रखना, कॉन्ट्रैक्शन को अपन सिस्टोल भी बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्शन को अपन डीपोलराइजेशन भी बोलते हैं। तो बेटा बात कर हमारे पास जब भी मैं वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन कर रहा हूं, जब भी मैं वेंट्रिकल का सिस्टोल कर रहा हूं, जब भी मैं वेंट्रिकल का गुड़े बात कर डीपोलराइजेशन कर रहा हूं, तो उस समय गुड़े बात करें आपके पता है बेटा बात करें ब्लड को अपन को कहां भेजना होता है? योटा के द्वारा बॉडी पार्ट में, और गुड़े बात करें पता है पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा लंग्स में प्योर होने के लिए। तो गुड़े बात करें ये गेट मुझे खोलने होते हैं। कौन से गेट खोलने होते हैं? सेमी लूनर बॉल, बोथ सेमी लूनर बॉल गुड़े बात करें, या फिर बोलो सेमी लूनर बॉल और गुड़े बात करें पल्मोनरी आर्टरी, और योटिक बॉल बेटा बात करें योटा। लेकिन आपने कहा दीदी बात करें कि गेट खोलने से कोई साउंड क्रिएट नहीं होती है, तो फिर गुड़े बात करें जब ये खोल रहे होते हैं उसी समय गुड़े बात करें बंद हो रहे होते हैं, तो इनके बंद होने से गुड़े साउंड क्रिएट होती है। फर्स्ट हार्ट साउंड गुड़े बात करें मतलब लव हार्ट साउंड, इस गुड़े बात करें प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग बेटा बात करें या ड्यू टू, ड्यूरिंग नहीं बोलना है मुझे, बोलना है ड्यू टू गुड़े बात करें क्या? क्लोजर ऑफ बेटा बात करें सेमी लूनर बॉल की गुड़े बात करें एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल, एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल। अब दीदी याद हो गया, फर्स्ट हार्ट साउंड मींस लव हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड गुड़िया बात के जनरेटेड ड्यू टू क्लोजर और बेटा बात करें एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में है, या ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर बॉल। मतलब गुड़िया बात का दोनों चीजें बोलती मैंने। एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल का मतलब क्या है? ट्राइकस्पिड और वाइकस्पिड बॉल। ये बात समझ पा रहे? या तो बोलेगा वो बेटा बात करे कि लव साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू बेटा बात करे क्लोजर और बेटा बात करे क्या? एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल, या बोलेगा बेटा बात करे ड्यू टू क्लोजिंग और बेटा बात करे क्या? ट्राइकस्पिड और वाइकस्पिड बॉल, या बोलेगा वो ट्राइकस्पिड बॉल और मिट्रल बॉल। ये बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? पूरे बात करें। अच्छा अब आपने कहा कि मुझे जरा ये बताओ ये किसकी वजह से पैदा हुआ? बताओ बेटा बात कर, ये किसकी वजह से पैदा हुआ? प्रोड्यूस्ड, प्रोड्यूस्ड गुड जनरेटेड ड्यू टू दीदी ड्यू टू, ये याद रखना बेटा बात कर ड्यू टू। अच्छा सर इनका क्वेश्चन बनेगा फर्स्ट हार्ट साउंड इज कॉल्ड बेटा बात करें क्या? लव। करेक्ट है गलत? इनकरेक्ट है? करेक्ट है। पूरे बात में समझ पा रहा हूं। लव साउंड गुड़े बात करें प्रोड्यूस्ड ड्यू टू गुड़े बात करें क्लोजिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल। दिस सेकंड पॉइंट इज गुड़े बात में करेक्ट और इनकरेक्ट? करेक्ट गुड़े बात करें। और सेकंड पॉइंट मींस इसमें लिखा है इसको रीजन, ऊपर वाले को लिखा असर्शन, रीजन इज गुड़े बात करें करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ गुड़े बात करें असर्शन। करेक्ट और इनकरेक्ट? करेक्ट गुड़े बात करें। अपने मैंने इसको गुड़े बात करें अगर मैं इसका असर्शन रीजन क्वेश्चन बनाऊं एम्स के लेवल का तो क्वेश्चन क्या होगा? पहला मैंने लिखा असर्शन फर्स्ट हार्ट साउंड इज कॉल्ड लव। करेक्ट एंड करेक्ट गुड़े बात करें लव साउंड। अब रीजन लिखा नीचे और उसके सामने लिखा लव साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजिंग ऑफ बेटा बात करें क्या? एट्रियोवेंट्रिकुलर बॉल, और गुड़े बात करें बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड बॉल, और गुड़े ट्राइकस्पिड और मिट्रल बॉल। करेक्ट एंड करेक्ट? करेक्ट। अब गुड़े बात के इसके लिए फिर ऑप्शन क्या लिखेंगे? फर्स्ट वाला असर्शन रीजन बोथ आर करेक्ट। गुड़े बात करें व्हाट गुड़े बात करें असर्शन रीजन इज नॉट करेक्ट गुड़े बात के एक्सप्रेशन ऑफ असर्शन। ये सही है कि गलत है? गलत है। और सेकंड ऑप्शन में गुड़े बात का दिया फर्स्ट एंड सेकंड बोथ आर करेक्ट एंड रीजन करेक्टली एक्सप्लेन असर्शन। ये करेक्ट है? करेक्ट है? करेक्ट है, 100% करेक्ट है, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट मेरे करेक्ट हैं और जो रीजन है वो असर्शन का क्या है? करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। थर्ड में लिखा दी थी बात करें बोथ आर इनकरेक्ट। समझ पा रहे हो? गुड़े बात करें। और फोर्थ में लिखा बेटा असर्शन इज करेक्ट बट रीजन इज इनकरेक्ट, तो ऑप्शन क्या रहेगा अपन? सेकंड। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो गुड़े बात करें मुझे ये ड्यू टू चाहिए, ये पहला क्या है दूसरा क्या है, जिससे जब भी आप बेटा बात करें सुन रहे हो तो गुड़े बात के इसमें सोच के रखो कि पहला साउंड है क्या, फिर इसका कारण क्या है। ये असर्शन बन गया तो फिर ये क्या बनेगा? रीजन। हर चीज में गुड़े थ्योरेटिकल बनाने की कोशिश करो आप, ठीक है। तो अपन लिखा बेटा बात करें प्रोड्यूस ड्यू टू बेटा बात करें क्या? जल्दी बोलो क्लोजिंग या फिर क्लोजर, हाँ कि ना? क्लोजिंग, क्लोजिंग ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर
वेंट्रिकुलर वॉल्व। वॉल्व याद है कल इंसेट ने बोला था वॉल्व बोलते हैं कस्प बोलते, इसको क्या बोलते हैं? वॉल्व या कस्प। फ्लैप भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? फ्लैप। तो गुडे बात करें एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, ये तो एकदम करेक्ट बात की आपने। एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व के बंद होने से ही तो गुडे बात करें क्या आता है? अच्छा इसकी क्लोजिंग से आता है कि ओपनिंग से आता है? क्लोजिंग से। ये अगर ये नहीं लिखेगा तो क्या लिखेगा वो? क्लोजर। और बेटा बात करें क्या? जल्दी बोलो। ट्राइकस्पिड, बिल्कुल ट्राइकस्पिड। एंड गुडे बात करें बाइकस्पिड, क्या बोलेंगे बेटा? बात करें बाइकस्पिड वॉल्व। ये बात लिखेगा तो सही है कि गलत है? क्लोजिंग ऑफ ट्राइकस्पिड वॉल्व। अगर ये ना लिखा बेटे उसने तो फिर क्या लिखेगा गुडे बताओ? जल्दी बोलो। ट्राइकस्पिड। और गुडे बात करें क्या बेटा? बिल्कुल मिट्रल वॉल्व। क्या लिखेगा? मिट्रल वॉल्व। क्या सही लिखा है गलत लिखा है? दीदी बात ये इसका मेन रीजन। ओके लेकिन दीदी बात का मुझे साउंड सुनाई कब देगा? सुनाई कब देगा? ड्यूरिंग द गुडे बात करें बिगिनिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल। ये नहीं कि जब वेंट्रिकल का दीदी कॉन्ट्रैक्शन पूरा हो जाए उसके बाद सुनाई देगा, नहीं नहीं, जैसे ही वेंट्रिकल ने दीदी बात करें कॉन्ट्रैक्ट करने की सोची उसी समय दीदी बात करें ये क्या होंगे? ओपन होंगे। उसी समय ये क्या होंगे? क्लोज होंगे। तो गुडे बात करें जो फर्स्ट हार्ट साउंड जिसको मैंने लब बोला वो मुझे कब सुनाई देगा? गुडे बात करें ड्यूरिंग द बिगिनिंग ऑफ बेटा बात करें क्या? सिस्टोल। और बेटा बात करें कॉन्ट्रैक्शन और डीपोलराइजेशन ऑफ बेटा बात करें क्या? वेंट्रिकल। ये बात समझ में आ रही नहीं आ रही? तो ये साउंड मुझे कब सुनाई देगा बताओ बेटू? बात करें प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग जल्दी बोलो गुडे बात करें बिगिनिंग और बेटा बात करें क्या? जल्दी बोलो। सिस्टोल। क्या बात है? या फिर कॉन्ट्रैक्शन। क्या बात है? कॉन्ट्रैक्शन कहा है क्या? हाँ कॉन्ट्रैक्शन। या फिर गुड़िया बात करें क्या? या क्या बोलेंगे गुड़िया? डीपोलराइजेशन। बहुत बढ़िया। डीपोलराइजेशन ऑफ क्या बेटा बात करें? डीपोलराइजेशन ऑफ गुड़े बात करें क्या? गुड़े बात करें वेंट्रिकल्स। वेंट्रिकल्स गुड़े बात कर हो गया। तो मुझे गुड़े बात कर जो फर्स्ट साउंड है, फर्स्ट हार्ट साउंड जिसको अपन बोलते हैं गुड़े बात करें क्या बेटा? बात कर लब। वो मुझे सुनाई देगी गुड़े बात करें कब? गुड़े बात में सिस्टोल। किसका सिस्टोल? वेंट्रिकल के सिस्टोल के दौरान कि वेंट्रिकल के सिस्टोल के दीदी स्टार्टिंग के दौरान? वेंट्रिकल के स्टार्टिंग के दौरान। जैसे ही वेंट्रिकल दीदी बात करें सिस्टोल करने की सोची वैसे मुझे पहली साउंड सुनाई दे जाएगी। बात समझ में आ रही है? या फिर गुड़े बात कर जैसे बोल सकते जैसे गुड़े बात कर वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्शन की सोची, जैसे वेंट्रिकल का डीपोलेशन गुड़े बात कर होना स्टार्ट हुआ उस समय मुझे क्या होगा बेटा? बात करें फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देगी। ये क्वेश्चन दीदी बात करें पूछे जाएंगे। दूसरा अपने बेटा बात कर बोला, ये तो अपने इसकी बात थी। अब इस पे आते हैं। गुड़े बात कर क्या कुछ कह रहे? गुड़े बात कर अपने क्या कहा? अगला पॉइंट है क्या कहा बेटू? बात करें डब साउंड मतलब सेकंड हार्ट साउंड डब साउंड गुड़े बात करें प्रोड्यूस्ड किसकी वजह से बताओ प्रोड्यूस होती है? गुड़े बताओ। प्रोड्यूस्ड ड्यू टू किसकी वजह से गुड़े बात क्या प्रोड्यूस होगी? हाँ ड्यू टू गुड़े बात करें जल्दी बोलो। अच्छा गुड़े बात ये कब पैदा होती दीदी बात करें? अपन देखा कि पूरा वेंट्रिकल कांटेक्ट हो गया मतलब पूरा ब्लड कहां चला गया बेटा? बात करें यूटा के द्वारा बॉडी पार्ट में लेफ्ट वेंट्रिकल का और राइट वेंट्रिकल का बेटा बात क्या पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा लंग्स में चला गया। अभी पूरा खाली हो गया, पूरा खाली हो गया। लेकिन अपन अच्छे जानते कि पूरा खाली नहीं होता है। क्या वेंट्रिकल पूरा खाली होता है? नहीं होता। कितने परसेंट खाली होता है? 70% खाली होता है कि 70% उसमें रहता है? जी 50% खाली होता है। मैंने जब स्टॉक वॉल्यूम आपको पढ़ाया था तो वहां लिखवाया था, ये मुझे बताओ जल्दी से, मुझे आपसे चाहिए जी। 50 ml बचा रहता है बिल्कुल, लेकिन मैंने कहा कितने परसेंट का? 50 ml बचा रहता है ये तो पूछा ही नहीं। 70 ml खाली होता है, 50 ml बचा रहता है। मतलब पूरे एक वेंट्रिकल में टोटल ब्लड रहता ही कितना है? 120 ml। कितना होता है? समझ पा रहे हो? खोलो उस चीज को, देखो वहां पे कितने परसेंट लिखवाया है। चीज तुम्हें याद नहीं रहती है, इतनी बार बोल दिया है कि याद रखा करो। आपको याद है मैडम कितने परसेंट खाली होता है? बस मैंने ये पूछा है, बताओ। सेवेंटी ml तो लिखा है, 50 ml रिमेनिंग रहता ही लिखा है, 120 ml टोटल रहता ही लिखा है। अरे लिखा है नहीं लिखा है? तो क्या इसका मतलब पूरा खाली हुआ? अब मैं अगर परसेंटेज पूछूं तो बताओ मुझे 120 का बेटा 70% कितना ml होता है?
मैंने कहा 120 ml टोटल होता है एक वेंट्रिकल में। एक वेंट्रिकल ब्लड कितना होता है? 120 ml। उसमें से बेटा जब वो एक बार कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो कभी पूरा खाली नहीं होता है। जैसे मैंने कह दिया था ना, खाली होता है, पूरा खाली नहीं होता बिट्टू कभी भी। केवल पूरे 120 में से 70 ml बाहर निकलता है। तो मुझे इतना बता दो कि 70 120 का कितने परसेंट है? अरे 70 इंटू 120 अपन 100 करो ना दीदी, कितना हो रहा है? बात समझ में आ रहा है? मुझे 120 का 70% चाहिए, तो अपन क्या करेंगे? 120 इंटू 70 अपॉन 100 करेंगे, नहीं करेंगे? कितना आ जाएगा? 84% करीब वो क्या हो जाता है? खाली होता है। तो इतना छोटी सी बात थी यार दोस्त। अपन गुड़े बात के चलो आगे बढ़ते हैं। मैंने ये कहा गुड़े बात करके जैसे ही वेंट्रिकल ने गुड़े बात का पूरा कॉन्ट्रैक्शन किया, उसमें से जितना ब्लड निकलता वो निकल गया। अब गुड़े बात करें जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट तो पूरा हो चुका था, अभी जैसे गुरु रिलैक्स होने स्टार्ट करेगा, अभी रिलैक्स होगा तो आपको पता है जब रिलैक्स होगा पूरी खाली हो चुका था तो ऊपर से ब्लड ऑरिकल से वेंट्रिकल में आना चाहिए। मतलब गुड़े बात करते ये गेट खुलना चाहिए। कौन गेट खुलना चाहिए? एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व खुलना चाहिए। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व खुलना चाहिए। ट्राइकस्पिड मिट्रल वॉल्व ओपन होना चाहिए। पर आपने कहा था कि गुड़े बात कर ड्यूरिंग द बेटा ओपनिंग ऑफ वॉल्व कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है, लेकिन जब ये दीदी ओपन हुआ उस समय दीदी क्लोज भी तो होंगे। समझ में आ रहा है? कौन बेटा बात कर रहे हैं? बोथ सेमी लूनर वॉल्व, बोथ कौन से? पल्मोनरी आर्टरी के और योटिक बेटा बात कर योटा के जो वॉल्व होंगे वो क्या होंगे? क्लोज होंगे। ताकि क्योंकि अब ये कॉन्ट्रैक्ट अभी रिलैक्स हो रहा है, अभी रिलैक्स होगा ना गुड़िया, तो पता है आपको बेटा बात करें कि अगर ये गेट बंद नहीं हुए तो ये ब्लड फिर से कहां जाएगा? जो योटा में भाई ब्लड होगा वो वेंट्रिकल में आने लगेगा, जो पल्मोनरी आर्टरी में होगा वो कहां आने लगेगा? वेंट्रिकल में आने लगेगा। जबकि हम ये चाह रहे हैं कि वेंट्रिकल ब्लड कहां से आए? ऑरिकल से आए। और वेंट्रिकल से ब्लड कहां जाए? गुड़े बात कह रहे हैं योटा में, और गुड़े बात कह रहे हैं हमारे पास पल्मोनरी आर्टरी में जाए। ये सोच रहे थे ना, तो गुड़े हमको ये गेट क्या करना पड़ेगा बेटा? बंद करना पड़ेगा। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं गुड़े बात कर रहे हैं सेकंड हार्ट साउंड मींस गुड़े बात कर रहे हैं डब साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू गुड़े बात में किसकी वजह से? क्लोजर या क्लोजर ऑफ बोथ गुड़े बात करें क्या? सेमी लूनर वॉल्व। क्या बोले बेटू आपने? सेमी लूनर वॉल्व। दोनों गुड़े बात करें सेमी लूनर वॉल्व की गुड़े बात करें क्लोज होने से गुड़े बात क्या पता है? सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। गुड़े सेमी लूनर वॉल्व को मतलब अपन क्या बोल सकते हैं बेटा बात करें? सेमी लूनर वॉल्व ऑफ पल्मोनरी, या फिर ऐसा बोल सकते हो सेमी लूनर वॉल्व ऑफ गुड़े बात करें क्या? जल्दी बोलो। पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी एंड गुड़े बात जल्दी बोलो योटिक वॉल्व ऑफ योटा। क्या बोलेंगे बेटा बात करें? योटिक वॉल्व ऑफ योटा। दीदी बात योटिक वॉल्व को भी तो अपन सेमिनर वॉल्व बोलते कि नहीं बोलते? तो अगर कभी बेटा उसने योटिक वॉल्व बोला तब भी हमें क्वेश्चन की दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपसे ये कहूंगा, ये तुम्हें कब सुनाइएगा गुड़े बात करें? पूरा रिलैक्स होने के बाद कि ड्यूरिंग द बिगिनिंग ऑफ रिलैक्सेशन। जैसे ही गुड़े बात करें वेंट्रिकल रिलैक्स होने की कोशिश की, जैसे उसने रिलैक्स स्टार्ट किया वैसे ये गेट सटाक से बंद होंगे और ये गेट ओपन होंगे। पर गेट के ओपन से कोई साउंड नहीं आती, गेट के बंद होने से आती है। तो गुड़े बात करें पता है ये साउंड आपको कब सुनाई देगी? बताओ बेटे बात करें। साउंड गुड़े बात करें प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग, कब बताओ गुड़े बात करें? ड्यूरिंग बिगिनिंग ऑफ जल्दी बोलो, पूरा लिखने क्या दीदी बात के समझ जाओगे? बिगिनिंग ऑफ जल्दी बोलो पूरा। किसका? जल्दी बोलो। डायस्टॉल, या बोलो दीदी बात करें क्या? जल्दी बोलो। इसको क्या बोला था आपने गुड़े बात कर? इसको बोला था सिस्टोल, इसको बोला डायस्टॉल, इसको बोला कॉन्ट्रैक्शन, को बोलेंगे रिलैक्सेशन। क्या बोलेंगे? रिलैक्सेशन गुड़े बात करें। या क्या बोलेंगे बेटा बात करें? जल्दी बोलो। डीपोलराइजेशन की जगह क्या बोलेंगे? रीपोलराइजेशन। ऑफ क्या? जल्दी बोलो। बोथ वेंट्रिकल मतलब वेंट्रिकल्स। तो गुड़े बात करें यहां भी वही हमारे पास, समझ पा रहे? ये बिगिनिंग ही लिखा है, बिगिनिंग ऑफ गुड़े बात करके सिस्टोल। इतना सा गुड़े बात कर आपको हार्ट साउंड पढ़ना है। ये दो हार्ट साउंड मेन होते हैं गुड़े बात कर। दो हार्ट साउंड मेन कौन से होते बेटा बात कर? एक तो लब, दूसरा डब। गुड़े बात करें एक बार इसको जी भर के देखो, समझ पा रहे? फिर अपन एक बार इसकी बात फिर से करते। चलो गुड़े बात कर
किसके बारे में बात कर रहे थे अपन? हार्ट साउंड। हार्ट साउंड गुड़े बात करें हमारे पास, अपन किस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प से सुनते हैं? गुड़े बात करें अपन सुनते बेटा जिस इंस्ट्रूमेंट की हेल्प उसको अपन क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप। क्या नाम देते हैं? ये एल नहीं है, ये तो पूरे ब्रैकेट लगा है, स्टेथोस्कोप गुड़े बात करें। ठीक है, अगर अपन देखें गुड़े बात करें हार्ट साउंड गुड़े बात करें तो मैंने कितने हार्ट साउंड होते हैं? 2 हार्ट साउंड, जो गुड़े बात आपको स्पष्ट रूप से सुनाई देते हैं। तो 2 प्रोमिनेंट गुड़े हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड गुड़े बात करें बाय द हार्ट गुड़े बात करें। अपने देखा 2 प्रोमिनेंट हार्ट साउंड कौन सा होता है? फर्स्ट हार्ट साउंड को अपन बोलते हैं लब, LUB या LUBB, और सेकंड हार्ट साउंड को अपन बोलते हैं डब या DUBB। सेकंड हार्ट साउंड इज डब गुड़े बात करें। फर्स्ट हार्ट साउंड गुड़े बात करें लंबे समय तक रहता है, मतलब 0.15 सेकंड तक रहेगा, और सेकंड हार्ट साउंड गुड़े बात करें थोड़ा कम समय तक रहता है, 0.10 सेकंड तक रहेगा। मतलब गुड़े बात करें अगर अपन देखें ग्राफ देखें तो अगर बेटा बात करें अपन टाइम वर्सेस गुड़े बात करें साउंड इंटेंसिटी में ग्राफ बनाए तो गुड़े बात करें इसमें आपको इंटेंसिटी थोड़ी कम मिलेगी पर गुड़े बात करें टाइम पीरियड ज्यादा मिलेगा। इसमें इंटेंसिटी थोड़ी आपको गुड़े बात में ज्यादा मिलेगी, मतलब तीखा साउंड होगा और दीदी कम समय तक रहेगा। बात समझ में नहीं? ग्राफ में बेटा बात कभी आ गया तो अपने कहा ज्यादा समय तक रहेगा गुड़िया, तो ये साउंड कैसा होगा बेटा बात में? प्रोलॉन्ग होगा। गुड़े बात करें डल साउंड होगा और गुड़े बात करें लो पिच साउंड होगा। जबकि अपन गुड़े बात करें कम समय तक रहेगा तो इंटेंसिटी ज्यादा रहेगी, तो अपन ने इसको बोला गुड़े बात करें शॉर्ट टाइम पीरियड तक रहेगा। शार्प साउंड होगा, मतलब एकदम क्लियर साउंड होगा, तो थोड़ा सा तेज इंटेंसिटी का होगा, तीव्रता का होगा। और बेटा आपने लिखा है हाई पिच साउंड होगा। कैसा होगा? हाई पिच साउंड, ज्यादा कर्कश साउंड होगा। दूसरा पॉइंट लिखा बेटा बात का हमारे पास की जो साउंड होती है फर्स्ट हार्ट साउंड लब या गुड़े बात कर डब कैसे पैदा होती है? आपसे एक बात हमेशा याद रखना, लब या डब में कोई भी हार्ट साउंड हो गुड़े बात करें वो पैदा किसकी वजह से होता है? ड्यू टू बेटा बात करें क्लोजिंग ऑफ गुड़े बात करें क्या? बॉल्व के क्लोज होने से होती है। फर्स्ट हार्ट साउंड लब हार्ट साउंड गुड़े बात करें इस प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजिंग या क्लोजर और बेटा बात करें एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, जो ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में वॉल्व होते हैं उनके क्लोजिंग होने से होता है। जिस समय यदि क्लोज हो रहा है तो उस समय बेटा बात करें सेमिनल वॉल्व क्या हो रहे होते हैं? बेटा बात करें पता है? ओपन हो रहे होते हैं। समझ पाए? तो अपन लिखा है गुड़े बात करें फर्स्ट हार्ट साउंड लब हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग बेटा बात करें ड्यू टू, अभी ड्यू टू की बात कर रहे हैं, ड्यू टू क्लोजिंग गुड़े बात कर रहा हूं एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व या ट्राइकस्पिड वाइकस्पिड वॉल्व या गुड़े बात कर ट्राइकस्पिड मिट्रल वॉल्व। ये ट्राइकस्पिड मिलेगा राइट ऑरिकल राइट वेंट्रिकल के बीच में, और ये वाइकस्पिड मिलेगा मिट्रल वॉल्व मिलेगा। लेकिन यदि साउंड सुनाई कब देता है? बेटा बात कर साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग बिगिनिंग ऑफ बेटा बात कर सिस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन और डीपोलराइजेशन ऑफ बेटा बात कर वेंट्रिकल। जैसे ही बेटा बात कर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने वाले होते हैं, मतलब सिस्टोल होने वाला होता है, मतलब डीपोलराइज होने वाले होते हैं, उस समय बेटा बात कर पता है इन गेट के बंद होने से बेटा बात कर फर्स्ट हार्ट साउंड पैदा होती है। सेकंड हार्ट साउंड बेटा बात करें डब क्यों पैदा होती है? दीदी बात करें ड्यू टू क्यों पैदा होती है, ये किसकी वजह से पैदा होती है? तो ड्यू टू बेटा बात करें क्लोजर या क्लोजिंग ऑफ बोथ सेमिलुनर वॉल्व। मतलब कौन सा सेमिलुनर वॉल्व? बेटा सेमिलुनर वॉल्व ऑफ पल्मोनरी आर्टरी और सेमिलुनर वॉल्व ऑफ यूटिक ले और योटा या योटा के दीदी सेमिलुनर वॉल्व को अपन बोलते हैं यूटिक वॉल्व, तो उसी को लिख सकते हैं बेटा बात करें ड्यू टू क्लोजर और बेटा बात करें सेमिलुनर वॉल्व ऑफ पल्मोनरी आर्टरी एंड बेटा बात करें यूटिक वॉल्व ऑफ योटा। लेकिन ये मुझे साउंड कब सुनाई देगी? गुड़े बात करें जब आपका बेटा बात का वेंट्रिकल को जितना ब्लड निकाला था निकाल चुका हो, जैसे वेंट्रिकल रिलैक्स होने वाला होता है। तो बेटा बात करें सेकंड हार्ट साउंड गुड़े बात करें डब हार्ट साउंड किस गुड़े बात करें पता है? प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग बेटा बात करें बिगिनिंग ऑफ डायस्टोल और रिलैक्सेशन और रीपोलराइजेशन और बेटा बात करें क्या? वेंट्रिकल। जैसे वेंट्रिकल गुड़े बात करें सेटल होना स्टार्ट करता है, समझ पा रहे? उसी समय मुझे गुड़े बात करें क्या होता है? सेकंड हार्ट साउंड सुनाई देती है। बात समझ में आ रही है यार? कभी बुरे बात करें अगर आपका हार्ट का बॉल्व अगर खराब हो जाए, हार्ट के बॉल्व खराब हो जाए, बुरे बात करें ये वाले बॉल्व, तो इनमें से बुरे बात हल्का सा लीकेज दोनों हार्ट साउंड के बीच में आपको सुनाई देगा, और वो दीदी बात करें मरमर की आवाज आएगी, सरसर की आवाज सुनाई देगी। समझ पा रहे कि यार बुरे बात करें तो वो अगर मरमर की साउंड सुनाई दे रही है लब डब के बीच में, तो समझ जा रहे बुरे बात कर हार्ट के बॉल्व लीकेज कर रहा है। समझ पा रहे कुछ प्रॉब्लम दीदी बात कर बनी हुई है। ये बात समझ पा रहा हूँ? चलो नोट करो, कोई दिक्कत है तो पूछ लो।